भारत की सबसे अमीर महिला कौन है? सावित्री जिंदल। भारत का पहला राष्ट्रीय गान कहाँ गाया गया था? कोलकाता में। भारत का राष्ट्रीय भोजन क्या है? खिचड़ी। पृथ्वी से चंद्रमा तक पहुंचने में कितना समय लगता है? लगभग 3 दिन। कौन सा जानवर अपनी जीभ से कान साफ कर सकता है? जिराफ। दुनिया का सबसे सुंदर देश कौन सा है? सिंगापुर। एपीजे अब्दुल कलाम किस क्षेत्र में प्रसिद्ध थे? विज्ञान क्षेत्र में। कौन सा पक्षी खुद को शीशे में पहचान लेता है? कबूतर। दल बदल विरोधी कानून कब पारित हुआ था? 1985 में। दिल्ली देश की राजधानी कब बनी थी? 1911 में। किस प्रधानमंत्री ने 3 शादियां की थीं? मोरारजी देसाई। लाल चंदन किस राज्य में पाया जाता है? आंध्र प्रदेश। हर दिन जीके के पढ़ने के लिए फॉलो करें।